हेलो एवरीवन। हमारा क्वेश्चन है अ सॉल्यूशन रिएक्ट विथ जिंक ग्रैन्युल्स टू गिव अ गैस व्हिच टर्न्स विथ अ पॉप साउंड द सॉल्यूशन कंटेन। चार ऑप्शन है हमारे पास MgOH होल टू Na2CO3 NaCl और HCl। चार ऑप्शन है। चारों में से हम लोग को बताना है कि अगर जिंक ग्रैन्युल किसी से रिएक्ट करता है और पॉप साउंड देता है तो वो कौन सा चीज है। तो पॉप साउंड जब भी देता है वो हाइड्रोजन गैस देता है। ठीक है। हाइड्रोजन गैस जो होगा वो कैसा देगा, पॉप पॉप साउंड देता है। अब बोला गया है कि कोई सॉल्यूशन है वो जिंक ग्रेन्युअल से रिएक्ट कर रहा है। तो जिंक तो हमारा क्या है, मेटल है। ठीक है, जिंक क्या है, मेटल है। वो किसी से रिएक्ट किया और रिएक्ट करने के बाद क्या होता है, हाइड्रोजन गैस तो बना रहा है। ये हाइड्रोजन गैस निकाल रहा है। तो सिंपल सा चीज है कि हम लोग जानते हैं कि व्हेन मेटल रिएक्ट्स विथ एसिड it forms respective salt and it forms respective salt and release हाइड्रोजन गैस। ओके। अब मान लो ये जिंक है और इसको अगर जैसे ही किसी एसिड से रिएक्ट करेंगे तो ये क्या करेगा, कोई सॉल्ट बना लेगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। यही हाइड्रोजन गैस क्या करेगा, पॉप साउंड क्रिएट करेगा। ठीक है, पॉप साउंड क्रिएट करेगा। तो इसी वजह से यहाँ पर ये जो भी चारों में से जो भी एसिड होगा वो उससे रिएक्ट करेगा। तो यहाँ पर जिंक देखेंगे MgOH होल टू। तो MgOH होल टू जो है वो एक तरह का क्या है, ये बेस है। ठीक है, ये एसिड नहीं है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो गलत हो गया। अगर सेकेंड ऑप्शन की बात करें Na2CO3 एक तरह का सॉल्ट है। तो ये भी हमारा ऑप्शन बी भी गलत हो गया। ऑप्शन सी NaCl ये भी एक कॉमन सॉल्ट है, ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन डी में दिया हुआ है HCl। तो ऑप्शन डी हमारा सही होगा। कैसे, ये HCl से रिएक्ट करेगा, ये ZnCl2 बना लेगा, साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज करेगा। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर है होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी HCl। ठीक है, HCl से रिएक्ट करने के बाद हाइड्रोजन गैस बनाएगा और हाइड्रोजन गैस ही पॉप साउंड क्रिएट करता है। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। दैट्स ऑल। थैंक यू।